तो आप सबसे गुजारिश है अपने घरों में, अपने मोहल्लों में इस तरह के पानी वाले और दाने वाले बर्तन जरूर रखें। और पब्लिक प्लेस में कहीं भी आपको इस तरह के बर्तन नजर आए, काइंडली उन्हें रिफिल कर दिया करें। पानी कम है तो पानी डालते हैं, अगर बाजरा कम है तो बाजरा डालते हैं। घर की छतों पे ये पॉट्स वगैरह रखें जिसमें पानी और दाना या जो भी खाने वो चावल वगैरह डाले जा सकते हैं।